Good morning, students. How are you? Students, yesterday I told you about desert animals and polar region animals, adaptations of polar region and desert animals. I think you understood very well. Okay, so now today let's start our next topic. Okay, so now uh, today we will discuss about first aquatic animals. Okay, animals that live in water are called aquatic animals. मैंने आपको पहले भी बताया था aquatic का मतलब होता है water, पानी. जो एनिमल्स पानी में रहते हैं उन्हें हम aquatic animals कहते हैं. Aquatic animals are adapted to move easily in water, breathe in water, prevent water from being absorbed into their bodies. तो aquatic animals जो होते हैं वो क्या करते हैं, आसानी से पानी में मूव करते हैं, पानी में ही ब्रीथ करते हैं और उनकी बॉडी इस तरीके से होती है जिसकी वजह से पानी उनकी बॉडी में एंटर नहीं हो पाता है. ठीक है. सो देयर आर से एग्जाम्पल ऑफ aquatic animals. Okay. So these animals have the following adaptations. So first we will discuss about turtle. turtle देखा है आप लोगों ने, बहुत देखा होगा ना turtle. आप यहाँ देखिए द पिक ऑफ turtle, इसको देखिए आप turtle को. ठीक है. सो turtle have pedal like limbs. ठीक है. इसमें turtle की क्या adaptation होती है कि जो turtle के पैर होते हैं वो pedal like होते हैं. ठीक है. तो उससे क्या होता है, ये पानी में बहुत ही easily swim कर लेता है. ठीक है. Now next animal, crab. Crab have gills that help them to breathe underwater. गिल्स की हेल्प से क्रैब जो होता है वो आसानी से पानी के अंदर ब्रीथ कर लेता है. ठीक है. नाउ duck have a webbed feet that help them to move easily in water. duck के जो feet होते हैं ये webbed होते हैं, जिससे वेब यानी कि जितने भी वाटर एक्वाटिक एनिमल्स होते हैं ना, इनमें क्या होता है बेटा कि जो इनकी फिंगर्स होती है, इनके बीच की जो स्किन होती है उनमें फोल्ड्स बन जाते हैं जिन्हें हम वेब कहते हैं. ठीक है. तो इस तरीके के फीट्स को हम वेब्ड फीट कहते हैं. तो इनकी हेल्प से वो इजीली पानी में स्विम कर लेती हैं. ठीक है. सो नाउ फिशेज़ के बारे में तो मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ ना, लेकिन एक बार आपको फिर बताती हूँ. ये पिक्चर देखिए आप फिशेज़ की. आप फिश की बॉडी को बहुत ध्यान से देखिए. इसकी बॉडी कैसी है, स्ट्रीमलाइन बॉडी. ये जो उसका स्ट्रक्चर है ना, इसको स्ट्रीमलाइन बॉडी बोलते हैं. ठीक है. ये इसलिए होता है ताकि ये पानी में आसानी से मूव कर सके. ठीक है. इसको कोई प्रॉब्लम ना हो सके, आसानी से ये पानी के अंदर मूव कर सके. ठीक है. नेक्स्ट है ब्रीथ थ्रू गिल्स. अंडर वाटर जितने भी एनिमल्स होते हैं वो जो ब्रीथ होता है वो गिल्स से करते हैं. ठीक है. अब ये फिन्स देखिए, जो इसके ये देखिए आप फिश की जो बॉडी है उसके अंदर आप ये स्ट्रक्चर देख रहे होंगे, फिन्स हेल्प इन स्विमिंग एंड बैलेंसिंग. इनकी हेल्प से फिश जो होता है वो स्विम भी कर लेते हैं और पानी में अपना बैलेंस को बनाए रखते हैं. ठीक है. और ये जो आप लास्ट में देख रहे हैं ना टेल फिन, इसका क्या होता है, इसकी हेल्प से जो फिश होती है वो बहुत ही ईजिली अपने डायरेक्शन को चेंज कर लेती है. ठीक है. नेक्स्ट है बॉडी कवर्ड विद वाटरप्रूफ स्केल्स. आप इस फिश को बहुत ध्यान से देखिए, इसमें ये आपको स्केल्स नज़र आ रहे हैं ना. तो फिश की पूरी जो बॉडी होती है वो इस वाटरप्रूफ स्केल से कवर्ड होती है, जिसकी हेल्प से क्या होता है, जो पानी होता है वो फिश की बॉडी के अंदर एंटर नहीं करता है. तो ये अडेप्टेशंस जो होते हैं ये फिशेस के होते हैं. चलिए नेक्स्ट है हमारा व्हेल एंड डॉल्फिन. व्हेल एंड डॉल्फिन ये भी दोनों पानी में ही रहती हैं, लेकिन ये जो ब्रीथ करती हैं वो लंग्स से करती हैं. आपने कई बार देखा होगा, मूवीज़ में देखा होगा, अपने कार्टून्स में भी देखा होगा कि जब व्हेल और डॉल्फिन जब पानी के अंदर रहती हैं तो इनका जो मुंह होता है वो पानी के बाहर ही निकालती रहती हैं. तो ये इसलिए निकालती हैं क्योंकि ये लंग्स से ब्रीथ करती हैं. तो लंग्स से जो भी एनिमल ब्रीथ करते हैं वो एयर से ऑक्सीजन लेते हैं. तो इसके लिए उनका जो वो अपनी उसके लिए एयर लेने के लिए वो अपनी सरफेस से बाहर आते हैं, मुँह जो है बाहर निकाल लेते हैं और फिर एयर ले लेते हैं, फिर पानी के अंदर चले जाते हैं. तो ये व्हेल और डॉल्फिन की अडेप्टेशंस हैं. सो नाउ आवर नेक्स्ट टॉपिक इज एम्फीबियन. नेक्स्ट topic is amphibians. Okay students, first of all you understand what is the meaning of amphibians. Okay, animals that can live both on land and in water. ठीक है. जो एनिमल्स पानी और लैंड दोनों पर रहते हैं उनको हम एम्फीबियंस कहते हैं. ठीक है. एग्जाम्पल आपका टोड, सैलेमेंडर एंड फ्रॉग.
और एग्जाम्पल ऑफ एम्फीबियंस. ठीक है. सो देयर आर सम अडेप्टेशंस. ओके. एम्फीबियंस लिव ऑन लैंड, ब्रीथ विथ. जब एम्फीबियंस लैंड पर होते हैं तो वो ब्रीथ करते हैं लंग्स से. जब वाटर में होते हैं तो वो ब्रीथ करते हैं थ्रू देयर स्किन. ठीक है. और जो फ्रॉग होता है जब ये पानी के अंदर होता है तो ये अपने वेब्ड फीट की हेल्प से ही स्विमिंग करता है. मैंने अभी आपको डक का जब मैं आपको एक्सप्लेन कर रही थी टॉपिक, तो उसमें मैंने आपको वेब्ड फीट बताए थे. ठीक है. कि जो एनिमल्स होते हैं इनकी फिंगर्स के बीच की जो स्किन होती है उसमें फोल्ड आ जाते हैं और ये फोल्ड ही वेब्स कहलाते हैं. इनकी हेल्प से ही इजिली वाटर में स्विम कर लेते हैं. सो नाउ अवर नेक्स्ट टॉपिक इज arboreal animals. Okay, so what is the meaning of arboreals? Okay, spend most of their time on trees. जो एनिमल्स अपना टाइम ज़्यादातर पेड़ों पर गुजारते हैं, ठीक है, अपने टाइम को स्पेंड करते हैं, उनको हम एर्बोरियल एनिमल्स कहते हैं. एग्जाम्पल मंकी, मंकी एंड ट्री लिजर्ड. मंकी तो आपने मोस्टली बहुत देखा होगा, अपने यहाँ पर है ना, बहुत ज़्यादा देखे होंगे आपने. तो वो मंकी को अपने घर की दीवारों पे, अपने छत पर घूमते हुए आपने देखा होगा, रोड पर देखा होगा. लेकिन आपको पता है कि एक्चुअली जो बंदर होते हैं, मंकी जो होते हैं, वो ज़्यादातर उनको अपना टाइम जो है वो ट्रीज़ पे स्पेंड करते हैं. अगर उनको ट्री मिल जाए तो वो ज़्यादातर अपना टाइम को ट्री पर ही स्पेंड करेंगे. तो उसके लिए उनकी बॉडी में कुछ स्पेशल अडेप्टेशंस होते हैं. सो नाउ वी डिस्कस अबाउट अडेप्टेशन ऑफ एर्बोरियल एनिमल. फर्स्ट, स्ट्रॉन्ग क्लास एंड मस्कुलर लिम्ब टू क्लाइम ट्री. आपने देखा होगा कि जो बंदर होते हैं, जो भी एर्बोरियल एनिमल्स होते हैं, वो आसानी से पेड़ पर चढ़ जाते हैं. ठीक है. तो उनका जो लिम्स होते हैं, लिम्स तो एक्चुअली होते ही मस्कुलर लिम्स होते हैं, मसल्स तो होती हैं, आपको पता ही है. फर्स्ट ऑफ ऑल यू अंडरस्टैंड कि व्हाट इज़ द मीनिंग ऑफ लिम्स, है ना. अ लेग और एन आर्म. किसी भी एनिमल के या किसी भी ह्यूमन बीइंग के जो लेग और आर्म होते हैं उनको हम लिम्स कहते हैं. ठीक है. तो वो उनके जो मस्कुलर लिम्स होते हैं उनकी वजह से वो आसानी से पेड़ पर चढ़ जाते हैं. और उनके जो क्लॉज होते हैं वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग होते हैं, तो वो भी हेल्प करते हैं. और फिर क्या करते हैं, वो जो ब्रांचेस होते हैं उनको बहुत मजबूती से पकड़ लेते हैं. इसलिए जो एर्बोरियल एनिमल्स हैं वो अपना ज़्यादातर टाइम जो है पेड़ पे, क्योंकि जो क्लॉज होते हैं उनसे वो ब्रांच को मजबूती से पकड़ लेते हैं, तो आराम से उसके ऊपर वो बैठ जाते हैं. सो नाउ दीज एनिमल्स हैव वेरी लॉन्ग टेल्स. दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट फीचर ऑफ एर्बोरियल एनिमल्स. इनकी क्या होती है, जो टेल होती है वो काफ़ी लॉन्ग होती है, जिसे हम कहते हैं प्रीहेंसाइल टेल. ठीक है. ये अपनी इस टेल को एज अ फिफ्थ लिम्ब यूज़ करती हैं. मतलब जैसे कि चार तो उनके हाथ पैर हो गए. ठीक है. तो उसको भी एक पैर लिम्ब की तरह ही वो यूज़ करती हैं. ठीक है. They use their tail as a fifth limb to hold on to branches. ओके. उसको आसानी से ब्रांचेस को होल्ड कर लेते हैं. कब कर लेते हैं, स्विंग फ्रॉम वन ट्री टू ट्री. जब वो एक पेड़ से दूसरी पेड़ की तरफ स्विंग करते हैं. स्विंग मीन्स झूलते हैं. आपने कई बार देखा होगा मंकी को, काफ़ी सीरीज़ में भी देखा होगा, काफ़ी आप मूवीज़ में भी आपने देखा होगा. ठीक है. कि जो और आपने अपनी आम जिंदगी में भी बंदरों को कई बार किसी चीज़ को पकड़ के झूलते हुए देखा होगा. ठीक है. उसे हम कहते हैं स्विंग. तो वो ऐसे झूलते हैं और एक जगह से, मतलब जैसे जब वो झूलते हैं तो क्या करते हैं, अपनी टेल से क्या करते हैं, वो ब्रांच को पकड़ लेते हैं और फिर झूलते हुए वो एक ट्री से दूसरी ट्री पर जंप मार देते हैं. तो वो जो करते हैं एक्टिविटी, वो प्रीहेंसाइल टेल की वजह से करते हैं. ठीक है. तो आई थिंक यू अंडरस्टैंड वेरी वेल प्रीहेंसाइल टेल. तो आई थिंक स्टूडेंट्स, you understand very well aquatic animals, amphibians and arboreal animals, है ना. So students, please listen carefully and understand. Okay. So now tomorrow we will discuss our next topic. Have a nice day. Bye bye.